क्या आप जानते हैं कि दुनिया में कम भीड़-भाड़ वाले वाटरफॉल बहुत कम हो चुके हैं? हाँ, हाँ, तुम अपना ज्ञान पे लो। नहीं भाई, सच्ची बता रहा हूँ, ये जो करजत का वाटरफॉल बता रहा हूँ, ये बहुत कम लोगों को पता है। ये रिमझिम बारिश में बहुत ही ज़्यादा मज़े किए हम। अच्छा, तो आगे बताइए। हाँ, तो यहाँ और ऐसे 4 कम से कम छोटे-छोटे और दबदबे हैं, जो वाटरफॉल्स हैं, बहुत ही बढ़िया थे, खूबसूरत थे। मस्त रिमझिम बारिश में हमने काफ़ी मज़े किए और आपको भी अगर और डिटेल चाहिए, तो कैप्शन में ज़रूर पढ़िए, आपको अच्छे से बताया गया है। और ज़रूर हमें लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद और ऐसे ही प्यार देते रहिए। थैंक यू वेरी मच।